हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों आज हम आपके लिए लॉजिटेक वर्सेस सोनी के बीच में बैटल ग्राउंड लेकर आए हैं, यानी कि साउंड कंपैरिजन। वैसे दोस्तों ये कोई फेयर कंपैरिजन नहीं है। सोनी वाला मॉडल मेरे पास अवेलेबल था एंड अब तो वैसे भी ये डिसकंटिन्यू हो गया है। सो मुझे लगा कि यार हमने लॉजिटेक वाले के साथ इसका कंपैरिजन करना चाहिए एंड देखना चाहिए कि यार सोनी वाला लॉजिटेक को कितनी टक्कर दे पाता है या बिल्कुल भी नहीं दे पाता है। सो आज की वीडियो में दोस्तों हम दोनों मॉडल्स को साइड बाय साइड साउंड कंपैरिजन करेंगे एंड हम दोस्तों बहुत अच्छे तरीके से कोशिश करेंगे क्या रिकॉर्ड करें ताकि आपको ईयरफोन या हेडफोन में क्लियर सुनाई दे कि कौन से मॉडल की ऑडियो क्वालिटी ज़्यादा ज़बरदस्त है, बेस ज़्यादा अच्छा है। तो उसके लिए क्या है कि आपने वीडियो को पूरे एंड तक देखना है। एंड दोस्तों एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ, इस वीडियो में मैं अपना कंक्लूजन शेयर नहीं करूंगा क्योंकि कंक्लूजन अब फेयर कंपैरिजन ही नहीं है, तो कंक्लूजन शेयर करके कोई फायदा नहीं है। बट हाँ, इतना मैं आपको बता देता हूँ कि लॉजिटेक वाले का दोस्तों टोटल पावर आउटपुट 500 वाट का है एंड सोनी वाले का दोस्तों टोटल पावर आउटपुट 900 वाट्स का है। बाकी अगर आपको इन दोनों मॉडल्स के बारे में डिटेल पे जानना होगा तो मैंने दोनों मॉडल्स की वीडियोस डिटेल पे दे रखी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दे दूंगा, जाकर देख लीजिएगा। तो चलिए कंपैरिजन को स्टार्ट कर लेते हैं। प्लीज़ अपने हेडफोन्स का यूज़ करिएगा एंड इन मॉडल्स का हिंदी पे भी साउंड टेस्ट आ जाएगा इंस्टाग्राम पर, सो आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में मैं इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक दे दूंगा। तो चलिए साउंड टेस्ट को एंजॉय करिए, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।